रेस्कफ डीएक्स। दोस्तों यह एक कफ सिरप है। बच्चों में सूखी खांसी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यह एक एंटी एलर्जिक दवा है जो कि बच्चों में सर्दी जुकाम, आँख से पानी निकलना, नाक से पानी निकलना, तो उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। बच्चों में सूखी खांसी बहुत ज़ोर से आ रही हो। और दोस्तों इसके अंदर डिक्सोमेथर्फेन क्लोरफिनेरामाइन मिलाया गया है। यह 77 रुपये की है। यह आपको मेडिकल स्टोर में एमआरपी से कम दाम में मिल जाएगी और इसे सिप्ला कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। बहुत ही अच्छी दवा है दोस्तों, एक बार इसका इस्तेमाल आप ज़रूर करें, लेकिन डॉक्टर के सलाह के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद मित्रों।